अउबिल्लिम शेतवान बसमिल्लम रहीम शुरूअल्ला के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है और नबी करीम हज़रत महमद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर बेहद सलाम। दुरुद्लमकुम नाजरीन आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल की जाना मैं कौन नाजरिन कराम आज की इस वीडियो में हम आपको दरबार आलिया हज़रत सैयद हुसैन शाह बुखारी रहमत लि की ज़्यादत करवा रहे हैं जो कि पीर हुसैन गई के नाम से मशहूर हैं आपको ये भी बताते चलें कि ये दरबार पाकिस्तान के सूबे पंजाब के शहर ज़िला मुल्तान शरीफ में वाक़ है मुल्तान में मशहूर बाजार हुसैना गाही में ये मजार अक्दस वाक़ है जिसकी आज हम आपको जीारत करवा रहे हैं नजरन कराम आपको बताते चलें कि हुसैना गाही बाज़ार मुल्तान का मसरूफ़ तरीन बाज़ार है यहाँ लोगों का बेपनाह रश होता है और ख़रीदारी के लिए आने वाले बहुत कम लोगों को इस हकीकत का मालूम है कि यहाँ हज़रत पीर हुसैन गाही रामतुल्ले का मज़ार है नाजरन क़राम आपको ये भी बताते चलें कि लोगों के मुताबिक यहाँ हर ज़मेरात बेपनाह रश होता है अक़दतमंद दूर दराज इलाकों से हाजिर होकर अपनी अकीदत का इजहार करते हैं नाजरीन कराम ये देख सकते हैं आप कि मजार के अंदर ही चराग जलाने की जगह मखसूस की गई है लोग यहाँ हर जमेरात आकर चराग जलाते हैं ये नाजरीन कराम आप देख सकते हैं कि मज़ार के अंदर चराग जलाने की जगह मखसूस की गई है नाजरन इक्राम मज़ार अकदस की ज़्यादत के साथ हम आपको एक वाक़ सुनवाते हैं जो यकीन आप के लिए दिलचस्पी का बास होगा नाजरन हज़रत मौलाना यूसुफ़ बनोरी रहमत एक मरतबा एक मजलिस में अरशाद फरमाते हैं कि एक साल हम हज के लिए गए वहाँ उलमा के ग्रुप में एक रिटायर फ़ौजी अफसर भी था तहज्जुद के वक्त वो फ़ौजी अफसर हम सबसे पहले उठकर कर बैतुल्ला शरीफ चला जाता और उस वक्त तवाफ़ करता मौलाना फ़रमाते हैं कि मैं हैरान होता था कि वो एक आम आदमी है और मैं हदीस द्योम का फाजिल अल्लामा अनवर शाह कश्मीरी रहमतल जैसे मुहदस का शगिरद उस्ादलमा हूँ मगर ये आम सा मुसलमान वो भी फ़ौजी अफसर रिटायर जो मुझसे बड़ा आबिद वज़ाहिर है मौलाना बनूरी रहमत लरमाते हैं कि मैंने एक दफ़ा इरादा किया कि अब मैं उससे पहले तहजद के लिए उठा करूँगा सो जब मैं रात को उठा तो ये देख कर इतमान हुआ कि वो अपने बिस्तर में सोया हुआ है मैं बड़ा खुश हुआ कि शुक्र है आज मैं इस इबादत गुजार आम से मुसलमान पर फोकियत ले गया हमाम से वज़ू वग़ैरह से फारग होकर जब मैं कमरे में आया तो देखा वो रिटायर फ़ौजी अफसर मेरे लिए चाय का कप लेकर खड़ा है मैं हैरान हो गया कि ये बंदा तो अभी बिस्तर में लेटा हुआ था ये इतनी जल्दी बाहर से चाय लेकर भी आ गया है मगर जब बिस्तर पर निगाह डाली तो देखा कि उसके बिस्तर में कोई सो रहा है मैंने पूछा मियाँ आप इंसान हो या जिन आपके बिस्तर में आप नहीं तो ये कौन है उसने हंस कर जवाब दिया मौलाना साहब मैं इंसान ही हूँ मैं जब तहज से ज़रा पहले हरम शरीफ गया तो मैंने वहाँ एक नाम वाकिफ़ हाजी साहब को बुखार में मुब्तला देखा मुझसे रहा ना गया और मैं उसे अपनी क्याम गाह पर ले आया और उसको अपने बिस्तर में सुलाकर वापस हरम शरीफ चला गया सो बिस्तर में ये मैं नहीं बल्कि बीमार हाजी साहब हैं हज़रत बनोरी रहमत लैरत ज़दा होकर उससे पूछा कि मियाँ आप कौन हो जिसने यानी एक रिटायर फ़ौजी ने मुझे आलम और शेख हदीस को देवबंद के फ़ाजिल को उसदालौलमा को बहुत बड़े मदरसे के को ओलमा के ग्रुप लीडर को जादो तकवा में पीछे छोड़ दिया है आज मैंने इरादा किया था कि मैं आज के बाद आपसे पहले उठूंगा और आप से पहले हरम जाया करूंगा। लेकिन मैं आपका मुकाबला ना कर सका सच सच बता दें कि आप हैं कौन उस फौजी अफसर ने जवाब दिया कि मैं तफसीर मौलाना अहमद अली लाहौरी रहमत का मुरीद हूँ मौलाना बनूरी रमतल फरमाते हैं कि मैंने अपने आप पर अफसोस किया कि अक़ताब मौलाना अहमद अली लाहौरी रमतल से नस्बत की वजह से आम से एक मुसलमान को अल्लाह के यहाँ कितना ख़ास मुकाम हासिल है इस वाक़े से ये पता चलता है कि अल्लाह वालों की सोहबत से इतना बुलंद मुक़ाम मिलता है कि अगर मुरीद आम सा मुसलमान भी हो तो वो अमल के लिहाज से बड़े बड़े अहले इलम से आगे निकल जाता है दुआ है अल्लाह ताला हमें भी नेक लोगों की कदर करने और उनकी सोहबत से फ़ायदा उठाने की हिम्मत वफ़ीक अता फरमाए आमीन इंशाल्लाह शाजरन कराम जल्द एक नई वीडियो के साथ हाज़िर होंगे वीडियो पसंद आने की सूरत में हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन के बटन को ज़रूर क्लिक करें ताकि हमारी आइंदा आने वाली मज़ीद मालूमती वीडियोज़ आप तक बरवक़्त पहुँचती रहें इन जल्द एक नई वीडियो के साथ हाज़िर होंगे दुआओं में याद रखिएगा और हमारी गुजारिश है कि हमारे चैनल को अपने अज़ीज़ों दोस्तों के साथ भी शेयर करें अल्लाह निगेबान